एक बार की बात है, एक सुंदर तोता अपने बच्चे के साथ पेड़ पर रहता था। तोते का बच्चा बहुत ही नन्हा और नाजुक था। तोता रोज अपने बच्चे के लिए खाने की तलाश करता और उसे सुरक्षित रखने की पूरी कोशिश करता। लेकिन उसी पेड़ के पास एक चालाक सांप भी रहता था। सांप हमेशा शिकार की तलाश में रहता और उसे तोते का बच्चा बहुत लुभावना लगता। एक दिन जब तोता खाने की तलाश में गया, सांप ने मौका देखकर तोते के बच्चे को पकड़ लिया और खा गया। तोते ने बहुत कोशिश की, लेकिन सांप बहुत तेज और चालाक था। इस घटना से तोते ने सीख ली कि हमेशा अपने बच्चे की सुरक्षा के लिए चौकस रहना चाहिए। अपने माता पिता से प्यार करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।